नमस्कार दोस्तों, पीडी फार्मा लाइब्रेरी में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्राई कफ के बारे में, जिसे हम सूखी खांसी भी बोलते हैं। सूखी खांसी क्यों होती है, सूखी खांसी के क्या लक्षण हैं और इनको कैसे ठीक किया जाए, इन सभी सवालों के जवाब देखेंगे हम आज के इसी वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने से पहले चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिम्टम्स ऑफ ड्राई कफ, सूखी खांसी होने के कारण या लक्षण। एलर्जी के कारण सूखी खांसी हो सकती है। डस्टिंग, धूल मिट्टी कण जो सांस लेते हैं अपन उसके साथ जाता है शरीर में, तो उसके कारण भी हो सकती है। या ड्राइनेस इन ट्रेकिया, गले में सूखापन होने के कारण भी सूखी खांसी हो सकती है। या वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के कारण भी सूखी खांसी हो सकती है। सूखी खांसी के लिए पीने की दवाई की बात करें तो मार्केट में बहुत सारे फार्मा कंपनियों की दवाइयाँ मार्केट में अवेलेबल हैं, जिसमें से कुछ सैंपल आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं। अस्ताकाइन DX, ब्रोजेडेक्स SF, एलेक्स एंड एरोडिल DX। पीने की सभी दवाइयों में ये 3 साल ज़रूर होते हैं। किसी में 3 हो सकते हैं, किसी में 2 हो सकता है, किसी में 1 हो सकता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड, इसका काम है मस्तिष्क में खांसी केंद्र की गतिविधि को कम करता है, जो व्यक्ति में खांसी लाता है। क्लोरफेनिरामाइन, ये एलर्जी या सर्दी से बहने वाले आँख से पानी आना या छींके आना, इन सभी को रोकने का काम क्लोरफेनिरामाइन करता है। फिनाइलफेरिन, एलर्जी या सर्दी या बुखार के कारण नाक बहती है, आँख से पानी आता है या छींके आती है, तो इन सभी को रोकने का काम फिनाइलफेरिन करता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।